एक बार की बात है, एक खूबसूरत रानी तितली और एक हंसमुख राजा भंवरा की। वे दोनों फूलों की नगरी में रहते थे, जहाँ खुशबू और रंगों की बारिश होती थी। तितली रानी और भंवरा राजा की मुलाकात एक सुंदर गुलाब के फूल पर हुई। राजा भंवरा ने मजाकिया अंदाज में कहा, रानी तितली, क्या आप मेरे साथ नृत्य करेंगी? रानी तितली मुस्कुराई और कहा, अगर तुम मुझसे पंखों की फड़फड़ाहट की दौड़ जीत सको तो। राजा भंवरा ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन तितली रानी ने अपनी नाजुक पंखों से उसे पीछे छोड़ दिया। हंसते हंसते उन्होंने एक दूसरे को फूलों के हार पहनाए। फूलों की नगरी में धूमधाम से उनकी शादी हुई, जहां हर फूल झूम उठा। दोनों ने मिलकर नगरी में खुशी और प्यार का राज फैलाया और हंसी मजाक से भरी उनकी प्रेम कहानी हमेशा के लिए अमर हो गई।